जय श्री राम भाइयों, कैसे हैं आप लोग। आई होप सब बढ़िया होंगे। वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने एक्शन कैमरा की वॉइस क्वालिटी कैसे सही करें। विंड नॉइज़ जो है बिल्कुल नहीं आएगी, ना के बराबर आएगी। और अभी तो जो आप सॉन्ग सुन रहे हो वो मैंने सेटअप किया हुआ है। और देखो साउंड का जो होता है ना भाई, सबसे मेन चीज़ होता है साउंड बेटर करने के लिए माइक। भाई अगर माइक ही अच्छा नहीं लोगे तो भाई साउंड कुछ भी कर लो, कहीं भी लगा लो, फॉर्म लगा लो, कुछ भी लगा लो भाई, डेड कैट लगा लो, कुछ नहीं होने का, उससे कुछ भी नहीं होगा। तो अभी चलते हैं घर पे और मैं आपको बताता हूँ मैं कौन सा माइक यूज़ कर रहा हूँ। और एसजे कैम का मेरा कैमरा है, एसजे कैम लेजेंड 6। और आप कोई से भी कैमरे में ये यूज़ कर सकते हो, बट अगर आपकी मिनी यूएसबी चार्जिंग केबल है कैमरे की तो चलते हैं घर पे और मैं दिखाता हूँ कौन सी चीज़ मैं यूज़ कर रहा हूँ, कैसे मैंने लगा रखा है सब कुछ सेटअप। तो घर पे मिलते हैं। परफेक्ट साउंड के लिए ज़रूरी होता है सबसे पहले माइक। और माइक है मेरे पास ये माउनो का AU, और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो ये रहा माइक, और ये काफ़ी लंबी वायर है इसकी, ईजिली आप माउंट कर सकते हो और एडजस्ट भी कर सकते हो। इसमें मैंने थोड़ा सा फॉर्म लगा रखा है। फॉर्म से यार जो थोड़ी बहुत विंडोज़ आती है वो इससे टकरा के वो ख़त्म हो जाती है, विंडोज़ फिर नहीं आती है। और इसमें जो दे रखा भाई 3.5 mm जैक दे रखा, जो मेरे कैमरे में बिल्कुल नहीं लगेगा। और ये रहा मेरा कैमरा, मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें जो लगेगा मिनी USB लगेगी, और इसी के लिए मुझे मंगाना पड़ा एडेप्टर। और एडेप्टर भाई बहुत यूट्यूब पे सर्च मार के वगैरह ये सब वीडियोस वगैरह देख के तब मुझे एक बंदे का चैनल मिला। उसका चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके देख लेना। और कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूंगा कि ताकि आप परचेज़ कर सकें कॉन्टैक्ट करके उससे। और ये रहा एडेप्टर, ये पड़ गया मेरे को 1350 का। और इसमें देखिए, इसमें 3.5 mm जैक दे रखा है, और ये चार्जिंग पोर्ट भी दे रखा है। और ये मेरे कैमरे का मिनी USB है जो दे रखा है, मैं इजीली लगा सकता हूँ। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार लगा के। तो ये रहा कैमरा और ये रहा USB पोर्ट। लग जा भाई। तो ये फिक्स्ड हो गया अच्छे से। अब मैं इसे अपने हेलमेट में यहाँ लगा देता हूँ। इसके अंदर भी आप माउंट कर सकते हो जैसा आपको इजी लगेगा। मैं यहाँ कभी यहाँ पे लगा देता हूँ, यहाँ पे फिर मैं अपना माइक लगा लेता हूँ और मैं फिर अंदर सेटअप कर लेता हूँ। और भाई ये फॉर्म ज़रूर लगा लेना, इससे विंडोज़ बहुत आएगी। और इसका रिजल्ट मैं आपको दिखाता हूँ। और सबको कैमरे में कुछ सेटिंग्स होती है, मैं आपको अभी राइट पे दिखा दूंगा, और वो करेंगे आप तो आपकी विंडोज़ बिल्कुल भी नहीं आएगी, परफेक्ट साउंड आएगा। तो चलते हैं जल्दी से फटाफट राइट पे। तो भाई आ गए हम लोग राइट पर, और अभी मेरा वाइजर ऑन है। ओ भाई, और ये बैटरी जा रही है केड़ी साउंड निकालती हुई। तो अभी मेरी स्पीड है 30 की स्पीड, और मेरा वाइज़र अभी ऑन है। और आई होप आपको आवाज़ थोड़ी सही आ रही होगी। और अभी मैं वाइज़र अपना ऑफ करने वाला हूँ, फिर देखना आवाज़ कैसे चेंज होगी। और अभी मेरी वाइज़र अभी डाउन है मेरा, और 40 की स्पीड है। और वाइज़र बंद करते ही बाहर की जो नॉइज़ होती है वो बहुत कम हो जाती है। आप भी अगर ये सेटअप जो मैंने बताया आप फॉलो करोगे तो आपकी भी साउंड बिल्कुल ऐसी ही आएगी। और काफ़ी लोग होते हैं यूट्यूब पे भाई वो बताते नहीं है, एक्चुअली आपको माइक बता देंगे और कैमरा बता देंगे, बट ये नहीं बताते कि यूज़ कैसे करना है, सेटिंग्स कैसे करनी है। तो भाई उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं हो पाता। तो ये रहा आपका रिज़ल्ट। और कैमरे की कुछ सेटिंग्स होती हैं वो मैं आपको बताऊँगा अभी। तो आ गए हम अपने कैमरे की स्क्रीन पे, और आपको यहाँ पे एक आइकन दिख रहा होगा सेटिंग का। तो यहाँ पे सेटिंग पे जाना है, और वीडियो का रेजोल्यूशन ये सब ऑप्शन आ गया, नीचे स्क्रॉल करना है, और यहाँ पे एक वॉल्यूम आएगा ऑडियो का, ऑडियो पे आपको जाना है। और यहाँ पे 10 है। आपकी वॉइस अगर बफर सॉन्ग कर रही है तो आपको मिनिमम 8 रखना है, या 7 भी रख सकते हो। और आपको लग रहा है कि आपकी वॉइस बहुत लो आ रही है तो आपको ये फुल रखना है। और ये सेटिंग करने के बाद आपका बिल्कुल मतलब एक नंबर क्वालिटी हो जाएगी, जैसी मेरी क्वालिटी आ रही है वैसी क्वालिटी आएगी। सॉरी फॉर विंडोज जो ये बाहर की आ रही है, मैं अभी रोड पे खड़े होकर वीडियो बना रहा हूँ। और अगर वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव हुई तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।